अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, वेलकम टू माय चैनल एफएस ज्वेलरी डिज़ाइन। व्यूअर्स, आज की इस वीडियो में आप देखेंगे डिफरेंट स्टाइल में बैंगल डिज़ाइंस 22 कैरेट गोल्ड के साथ और 21 कैरेट गोल्ड के साथ। इसके अलावा वेट्स हैं इसमें, इनके वेट्स आप देखेंगे और खूबसूरत और स्टाइलिश ये डिज़ाइंस आपके लिए जो आपको यकीनन पसंद भी आएंगे। तो व्यूअर्स, वीडियो एंड तक ज़रूर देखें और अगर आपने हमारे चैनल अब तक सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें। हमारी वीडियोस को लाइक करें और बेल आइकन पर लाजमी क्लिक करें ताकि आने वाली मज़ीद वीडियोस आप तक रेगुलर पहुंच सके। ये देखें बस, बहुत खूबसूरत मशीनी कटिंग के साथ, इसके अलावा डिफरेंट कलर की लेकर्स के साथ, और आप वेट्स भी देख सकते हैं इसके। ये देखें बस, बहुत खूबसूरत डिफरेंट कलर के लेकर्स के साथ भी इसमें डिज़ाइन हैं। 2 पीस, 4 पीस और 8 पीस के साथ सेट्स हैं। ये पेयर्स हैं, ये देखें 2 पीस के। तो बस वीडियो एंड तक ज़रूर देखें और कमेंट्स में ज़रूर बताएगा कि आपको वीडियो कैसी लगी। मज़ीद वीडियोस के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, हमारी वीडियोस को लाइक करें और बेल आइकन पर लाजमी क्लिक करें। थैंक यू फॉर वाचिंग। अल्लाह हाफिज़।